अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, रूहानी यूट्यूब चैनल। दोस्तों, हम हाजिर आए हैं बहुत ही महत्वपूर्ण दवाई को लेकर के, जो सुफूफ दम्मा, जिसको सांस की बीमारी है और उसका सांस का बीमारी छूटने का नाम नहीं लेता है, या वो इलाज करके इतना परेशान हो चुके हैं उसका दावा असर नहीं करता है, या दवा खाने के बावजूद उसका सांस का बीमारी ख़त्म नहीं होता है, तो उनका बीमारी ख़त्म करने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण दवाई को लेकर के हाजिर है। इस दवा का इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह ताला यकीनन आपका सांस का बीमारी जड़ से समाप्त हो जाएगा। ये दवा सांस की बीमारी को ख़त्म करता है, मगर आपको जिस तरीके से बताएंगे उसी तरीके से आपको लेना है। ये सुफूफ दम्मा, जिस आदमी के अंदर सांस का बीमारी है, तो वो ये दवा को इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह ताला यकीनन उसका बीमारी ख़त्म होगा। तो चलिए दोस्तों, उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो आपको मिलता रहे। सुफूफ दम्मा सांस की तकलीफ, दम्मा, काली खांसी और एलर्जी के इलाज के लिए इंतहाई फ़ायदेमंद है। जिस आदमी को सांस की बीमारी होगा उसको ठंडा पसीना जाएगा। जिस आदमी को सांस की बीमारी होगा सीने में दर्द होगा। जिस आदमी को सांस की बीमारी होगा उसका खांसी नहीं छूटेगा। जिस आदमी को सांस की तकलीफ़ से हर वक्त परेशान है, तो ये दवा का इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह ताला यकीनन उसका सांस का बीमारी ख़त्म होगा। और सांस का बीमारी से एलर्जी भी उसका हो जाता है और खांसी में भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। और ये तकलीफ़ औरत मर्द को बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। तो ये दवा का इस्तेमाल से आपको यकीनन बीमारी ख़त्म होगा, मगर आपको कोर्स से करना होगा 90 दिन तक। अगर बहुत पुराना है तो 6 महीना दवा खाए, इंशाअल्लाह ताला आपका सांस का बीमारी जड़ से समाप्त हो जाएगा। मगर ध्यान रहे, चर्बी पैदा होने वाला सामान हरगिज़ इस्तेमाल नहीं करना है, जिससे गाय का मीट, खस्सी बकरे का मीट को नहीं खाना है। और छोटी मछली आप खा सकते हैं, मगर जो भी चर्बी होने वाला सामान आपको इस्तेमाल नहीं करना है। ये दवा का इस्तेमाल से आपका सांस का बीमारी आसानी के साथ में ख़त्म होगा। मगर याद रहे, आप ये दवा को ऑनलाइन मंगा सकते हैं। क्या कर सकते हैं? ऑनलाइन भी इस दवा को आप मंगा सकते हैं। फ्लिपकार्ट के द्वारा भी ये दवा को आप आसानी के साथ में घर तक मंगा सकते हैं, या तो आयुर्वेदिक मेडिकल में कहीं पर भी आपको मिल जाएगा, वहाँ भी आप ले सकते हैं। लेने के बाद आपको तरीका वही पूछ लेना है, आपको सारा जानकारी मिल जाएगा। अगर आप उस वहाँ अगर नहीं पूछना है तो ये दवा आपको सुबह शाम इस दवा को इस्तेमाल करें। अगर ज़्यादा है तो आप 3 टाइम इस दवा को इस्तेमाल करें। अगर आपका बहुत पुराना है तो 3 टाइम इस्तेमाल करना है। अगर आपका पुराना नहीं है तो 2 टाइम इस्तेमाल करना है। इंशाअल्लाह ताला यकीनन आपका सांस का बीमारी जड़ से समाप्त हो जाएगा। बहुत आदमी सांस का बीमारी से खांसी कर कर के परेशान हो चुके हैं, तो वो आदमी हरगिज़ परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप इस दवा को इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह ताला यकीनन आपका सांस का बीमारी जड़ से समाप्त हो जाएगा। और ये दवा इस्तेमाल करें,
इंशाअल्लाह ताला यकीनन आपका सांस का बीमारी आसानी के साथ में ख़त्म हो जाएगा। तो जब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, अगला वीडियो के साथ में